चल रही है ना कि समझ में नहीं आ रहा है कि बर्थडे पे केक काटूं या हाथ की नस। जब से एक आया कि ज्यादा से ज्यादा क्या ही हो सकता है, तब से ज्यादा ही हुए जा रहा है। मेरे पास दिमाग है पर चलता नहीं है। मैं स्मार्ट हूँ पर ये कोई मानता नहीं है। देखिए, मैं कोई एक काम भी ऐसा नहीं है जो मैंने पहली बार में ठीक से कर लिया हो। अगर ठीक हो जाता है ना तो गलती से हो जाता है। आज LIC वाले के साथ बैठी थी, वो जीने से ज्यादा मरने के फायदे बता गया। जिंदगी टाइट के ऐड जैसी हो गई है। एवरी डे इज लाइक क्यों चौंका दिया ना। मेरी हालत इतनी खराब है कि जब भी शादी में जाती हूँ रसमलाई का काउंटर हमेशा मिस हो जाता है। लोगों पे शनि का साया भारी होता है, मुझ पे मेरा ही साया भारी है। नजर मुझे नहीं लगती, मैं नजर को लगती हूँ। अब जाके मुझे समझ में आ रहा है